मकर राशि, ये गलती प्रेम छीन लेती है। मकर राशि के जातकों की ऐसी गलती जो आपका प्रेम छीन लेती है। ये कौन सी गलती है, शायद आप लोग कोई नहीं जानते। आप कुछ अपने हिसाब से कुछ अटपटी गलतियाँ सोचेंगे कि हम वैसा करते हैं तो प्रेम छीन लिया जाता है, वैसा करते हैं तो प्रेम ख़त्म होता है। ये आपका सोच है जी। गलती एक ऐसी है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते हैं, लेकिन वो गलती आप लोगों से हो जाती है और आपका प्रेम छीन लिया जाता है। सवाल है कौन सी गलती है और आपका प्रेम कौन छीनते हैं? क्या ईश्वर छीनते हैं? क्या शनिदेव छीनते हैं? जी नहीं, ये दोनों नहीं छीनते। तो फिर ऐसा कौन है जो आपका प्रेम छीन लेता है? अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं, शॉर्ट में लिंक तक क्लिक कीजिए, पूरा वीडियो देखिए।